हिचकी आने से हमें इरिटेट सा लगता है। कोई कोई बोलते हैं आपको कोई याद कर रहा है इसीलिए आपको हिचकी आ रही है, लेकिन क्या आपको इसका असली रीजन पता है? देखिए, सांस लेने के लिए आपको दो चीज मदद करते हैं, एक आपका लंग्स और दूसरा डायफ्राम। डायफ्राम पेट के बाकी इनर ऑर्गन्स को लंग्स से अलग रखता है। देखिए, जब आप सांस लेते हो तो लंग्स एक्सपेंड होता है और डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होकर एब्डोमेन की तरफ मूव करता है, जिस वजह से लंग्स को एक्सपेंड होने की जगह मिल जाती है। फिर डायफ्राम एक्सपेंड होता है और लंग्स से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाते हैं। लेकिन जब कुछ आप ज्यादा मात्रा में खाना खा ले होते हो या आपको गैस्ट्रिक हो गया रहता है तो डायफ्राम को एब्डोमेन की तरफ जाने की जगह नहीं मिलती है, जिस वजह से डायफ्राम रुक रुक के एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिस वजह से हवा वोकल कॉर्ड से टकराती है और हिचकी की आवाज आती है।